বন্ধুরা তো আমি উপরে আসলাম। উপরে কি রকম কি আছে आपको बंगाली समझ में आता है? थोड़ा भी नहीं। তো আমি উপরের দিকে আসলাম, তারপরে দেখছি নাকি ড্রাইভারটা ঠিকঠাক কি করছিল, উপরে ছিল। তো আমি চলে আসলাম একটা ভিডিও বানাবার জন্য, তোমাদের কাছে শেয়ার করার জন্য কি জেসিবির মধ্যে কি কি আছে, কোনটা কি কাজের আর কি ধরনের সব কিছু শেয়ার করবো। তো সাথে এটা দেখো সামনের ভিউটা, এই সামনের দিকে কেমন লাগে ওই সামনের চিনটা, আর সাইড থেকে দেখো। তারপরে আমি আসলাম, ওই দেখছি কি মুছামুছি করছে। তো এক কাছেই দাঁড়িয়ে তারপরে দেখছি ভিডিওটা করি। তো দেখছি ওই মুছামুছি করছে চারো সাইড থেকে, খুব সুন্দর। আর এটা সব ড্রাইভারেরই একটা ভালো পরিচয়, নিজের সামানকে ঠিক করে রাখবে, এটা একটা ভালো পরিচয়। তো যেটাতে কাজ দেয়, যেটাতে খেতে দেয়, সেই জিনিসটাতেও ভালো করে রাখা দরকার, বা সেটাকে সম্মান করা দরকার। সেই জন্য ওই কাজ হয়েছে, সম্পূর্ণ সব কিছু হয়েছে। তারপরে ওই এবার চলো এবার ভিতরে দেখা যাক, ভিতরে সব কিছু আপনাদেরকে দেখাই। ये लॉक नहीं हो सकता? रुको ना लौड़ा, उठे ऊपर जाएगा, मशीन ऊपर उठाना पड़ेगा खराब। হ্যালো বন্ধুরা, তো আমি উপরে আসলাম। উপরে কি রকম কি আছে आपको बंगाली समझ में आता है? थोड़ा भी नहीं। देखिए यहाँ पे इसके ऊपर एक फ़ैन है, इसके एंड इसके बारे में कुछ बोलो, कौन सा काम क्या क्या किस किस के लिए है, बोलो बोलो। इसमें गियर है, ये वाला गियर है, लोडर का है। लोडर मतलब वो आगे वाला? हाँ, आगे वाला इससे आगे जाएगा, क्या आगे जाएगा? जिस भी आगे चलेगा। ओ अरे मतलब आगे पीछे, रिवर्स और आगे नहीं। पीछे। और नीचे नीचे कौन सा क्या है? ये ब्रेक है, ये दोनों ब्रेक है? दोनों ब्रेक है, दोनों ही ब्रेक, दोनों आगे और पीछे का? नहीं, दोनों टायर का है। ओ जो भी टायर मारोगे वो टायर ये होगा नहीं? और ये सिंगर इसका है, रेस वायर है, ओ रेस लेकर बोलते हैं ना। हाँ, बाकी इधर तो बूम पॉकेट का है। और ये उस वाले बकेट का है, इधर का ये वाला का है नहीं, इसका है ये बस। ये जेसीबी का। और इधर ये वाला, ये इधर की ये क्या है? ये सब लाइट का है ना, सिस्टम है सब लाइट का, फैन का, वो फैन का सिस्टम है। ये सब लाइट का है। ये लोडर का आगे कितने का वेट, मतलब कितना टन या कितना किलो का वेट ले सकता है वो लोडर का? इसमें ले लेगा यार 5-7 टन का। ये हमारा ऑपरेटर को देखिए, ये हमारा ऑपरेटर है। ऐसा बात है। हम ऑपरेटर करिए। ये ऊपर म्यूज़िक का सिस्टम भी है, और इधर फ़ोन अलाउ नहीं है, फिर भी ये इसके हाथ में देखिए फ़ोन है। नहीं अभी काम नहीं चल रहा है इसलिए फ़ोन रखा है, नहीं तो फ़ोन नहीं यूज़ करता है। और बस ये ग्रीस करने, बस यही सब है ऊपर। और इधर से देखिए, और सामने से व्यू इतना ऐसे आता है, बैठ कर पूरा अच्छा लगता है। ये सामने से बहुत ही अच्छा लगता है। ऊपर का बहुत हाइट में है, ये देखिए ये पूरा हाइट में है।